ये है एलोवेरा का पौधा। इसकी पत्तियों को ऐसे काटा जाता है और ये हमारे घर के किसी भी बहुत सारे काम में यूज होता है। आप इसे बाल में लगा सकते हैं, बाल में बहुत चमक आ जाती है, बाल काला हो जाता है। इसे खाया भी जाता है। इसको धृत कुमारी भी बोलते हैं। ये इसको खाने से औरतों की शरीर की बहुत सारी बीमारियां भी दूर होती है। एलोवेरा और इसे धृत कुमारी भी बोला